किसी से पूछ लीजिए, कंफर्म हो जाइए। पुलिस भी है। खुशरूपुर फतवा कब क्रॉस किया? ये फतुआ है। नहीं, फतवा वाला कब क्रॉस किया पता ही नहीं चला। वो पीछे जो तो हम तो पहुंच गया, आपको 10 मिनट पहुंच जाएंगे, फिर तो बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे। एक घंटा में यहाँ आ गए। कब पहुंचा ये पता नहीं चला। फतवा वाला कब क्रॉस किया फतुआ पीछे था ना। पता ही नहीं चला।